तुझे घर में खाने पीने से मौज मस्ती मारने से अलावा कुछ नहीं। वो तो घर में पीछे के बात कर, ऊपर की चढ़ रही है मेरे, यही बताओ यार। पीछे के बात कर। और अब तू तो घर में पड़ी है बेकार, और पता ना तुझे कुछ घर का। मैं घर में बेकार पड़ी रहूं। और क्या करे तू? ये ठंडी पड़े पड़े मोटी हुई पड़ी ये 10-12 जो लहंगे हुए पड़े, परेशान हो रहे हैं हम कहीं से। इनको कौन खवावे? समय को देख ले, आगे को चलते सुख हाँ तो कह दे। और मेरी बात सुन लो, मैं क्या क्या पहन के जाऊंगी आप सुना दे कैसे जाएगी। टीका ला दो पहला पहला दो हमको, टीका माथे टीका माथे तू रंग दो, पहला दो हमको, टीका माथे टीका माथे तू रंग दो। तू तो खाने का बतावे दे, बताना तुझे अरे ओ दर्शन भैया बेचारा दे, बात सुनो क्या जी? अगर मुझे आप ऐसे घर ना ले गए अच्छा तो क्या होगा? पर तेरी मेरी नाम तो न्यारा हो जाता, न्यारा हो जाता, हो तेरी मेरी नाम पे तो न्यारा हो जा बालका, न्यारा हो जा बालका। और तेरी मेरी नाम तो न्यारा हो जाता, न्यारा हो वो सच्चे दरबार की हाँ क्या कह रही है? तेरी मेरी ना बने न्यारा हो जा बालवा।